अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बस आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने लगी हूँ, आपको इंग्रेडिएंट से उसका अंदाज़ा बहुत अच्छी तरह से हो चुका होगा। आते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ मछली के सिरों का सूप या यखनी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बेइंतहा फ़ायदेमंद है। अभी आपको मैं इसकी रेसिपी बताती हूँ और साथ साथ इसके फ़वाइद भी आपको ज़रूर बताऊँगी, ताकि आप इसे बहुत ही लाजमी तौर पर बनाएं और इस्तेमाल करें। अच्छा व्यूअर्स, ये 7-8 सिरे हैं और इसके साथ मैंने क्या लिया है, स्टार एनिस लिया है मैंने, लिए 2 बड़ी इलायचियाँ ली हैं, 1 टीस्पून मैंने लिया इसके अंदर ज़ीरा, 8-10 लौंग ली हैं, थोड़ी सी दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, चंद बे लीव्स लिए हैं और थोड़े से लहसुन हैं, और आप देख लीजिए एक छोटा सा टुकड़ा प्याज का है। अब व्यूअर्स, ये मैं जो रेसिपी आपको शेयर कर रही हूँ, ये 8 से 10 सिरों की रेसिपी है। अगर आप थोड़े बनाएंगे तो आपने इसमें कम अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग सब कुछ थोड़ा थोड़ा डालना है, ठीक है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि हमने एक देगची के अंदर, मट्टी की हांडी इसके लिए आपने लाजमी लेनी है, मस्ट है, या फिर आपने मेटल लेना है तो स्टील का। बाकी इसके अलावा कोशिश कीजिएगा कि आप किसी और चीज़ में से ना बनाएं। अच्छा व्यूअर्स, बारीक प्याज काट लेनी है हमने, लहसुन भी बारीक बारीक काट लेना है। उसको 1 टेबल स्पून देसी घी में हमने सौते करना है, हल्का सा बिल्कुल कलर आएगा। साथ ही हमने इसके अंदर ये सिरे डाल देने हैं और 1 टीस्पून हम इसके अंदर डालेंगे सॉल्ट का और 1-2 चुटकियाँ डालेंगे हल्दी की। उसके बाद हमने इसे थोड़ा सा भूनना है ताकि इसकी स्मेल जो है वो निकल जाए और हमें जो है वो इरिटेशन ना आती है सूप के अंदर। ये इसके पहले हम करते हैं, फिर बताते हैं कि और क्या क्या डलेगा, साथ साथ डालते जाएंगे। थोड़े से फायदे मैं इसलिए आपको बताना चाह रही हूँ कि जब तक हम लोगों की कुछ थोड़ी सी ऐसी नेचर होती है तो हमें क्लियरली पता ना चले कि इस चीज़ के फायदे क्या हैं, तो हमारा दिल उस तरफ राग़िब नहीं होता, माइल नहीं होता बनाने के लिए। इसलिए मैं आपको बताऊंगी कि मछली हम सब बहुत शौक से खाते हैं, उसका सालन भी खा लेते हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हम उससे साइड पे कर देते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस ही हम नहीं लेते कि ये मछली के सिरे हैं। बच्चे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, लेकिन जब आप इसका सूप बनाएंगे तो इंशाल्लाह उन्हें ज़रूर पसंद आएगा। व्यूअर्स, इसके इतने फ़ायदे हैं। देखिए आजकल इतनी असाबी और जिस्मानी कमज़ोरी है बच्चों को, बड़ों को, सबको, उसमें इंतहाई फ़ायदेमंद है। और कमज़ोरी से जो शेटिका का दर्द होता है ना, राइट, कभी राइट लेग में होता है, कभी लेफ्ट में होता है, किसी में भी हो सकता है, उसके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। फालिश भी बहुत फ़ायदेमंद है ये, और जैसे लकवा और फालिश के जो अमराज होते हैं उसमें बहुत फ़ायदेमंद है। पुराने जोड़ों के दर्द वगैरह, सर्दियों में जो दर्द होने लगते हैं उसकी वजह से, और जैसे जैसे एज बढ़ती है आपकी यादाश्त में कमज़ोरी आने लगती है, असाब में कमज़ोरी आने लगती है, उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। वजह यह है कि मछली का जो गोश्त होता है ना, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत कम होता है, यानी कि कोलेस्ट्रॉल तो होता ही नहीं है, आप यूँ समझ लीजिए, ना ही हमारे खून को गाढ़ा करता है, इसी वजह से इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सेकेंडली क्या है कि इसके अंदर आयोडीन होती है। तो आयोडीन हमारे लिए कितनी ज़रूरी है, ये वो स्पेशली वो लोग जिन्हें थायराइड का मसला आयोडीन की कमी से है, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। इसके अलावा जिन लोगों के अंदर आयरन की या कैल्शियम और विटामिन डी की कमी होती है, उनको उसको ये पूरा करता है, क्योंकि इसमें ये वाफिर मिकदार में होता है। बाद लोगों को दमे का मर्ज होता है, बच्चों को सर्दी आई और सीने में दर्द और जकड़न और फ्लू और जो भी इस टाइप के सीने से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, उन सब में इंतहाई फ़ायदेमंद है। तो जो बच्चे पढ़ने वाले बच्चे हैं, मेहनती बच्चे हैं, लाइक बच्चे हैं, उनके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। उनके दिमाग को एनर्जी देगा, उनके आसाब को रिलैक्स करेगा, पढ़ाई की टेंशन से निजात देगा। तो इतने तो इसके फ़ायदे हैं व्यूअर्स। इसके अलावा अहम तरीन जो फ़ायदा है, आजकल आप देखें कि कैंसर कितना ज़्यादा फैला हुआ है, और स्पेशली ब्रेस्ट कैंसर और डिफरेंट टाइप के कैंसर बहुत फैले हुए हैं। तो कैंसर में तो ये बेइंतहा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा ये कि जो शुगर के मरीज़ हैं, वो बेचारे ये नहीं खाना वो नहीं खाना, फिश भी कितनी खानी है नहीं खानी, वो बिल्कुल बेधड़क बेफिक्र होकर इसका सूप ले सकते हैं, यखनी पी सकते हैं। हाँ, ये ज़रूर मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा मकदार में ना लें। हाँ, बल्कि आगे जाके ना मैं आपको एंड पर ये बताऊंगी कि आपने इसको किस टाइम पीना है, कितना पीना है, कितने अरसे पीना है, और पीने के दौरान कौन कौन सी एहतियातें हैं जो आपको करनी है। तो इंशाल्लाह फिर आप देखिएगा इसके बेस्ट रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। वीडियो आपने पूरी देखनी है, ठीक है जी व्यूअर्स। ये जितनी भी इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर की है सब हमने बिल्कुल ऑथेंटिक है और डॉक्टर्स के मशवरों से और उनके एडवाइसेस के साथ ही हम आपसे शेयर कर रहे हैं, तो आपने इससे परेशान नहीं होना। और सेकेंडली व्यूअर्स, ये भी है कि अगर आप चाहें तो इसको बिल्कुल आपने फ्रेश लेने हैं मछली के सिरे, और इसको चाहें अगर आपको पसंद ना हो, आप इसे घी में फ्राई करना नहीं चाहते, तो एज इट इज़ भी आप इसको चढ़ा सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा अगर आपसे सौते कर लेंगे प्याज और इसे लहसुन को, तो उसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होगा। उसके बगैर भी आप चाहें तो सब कुछ डाल के बना सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए सौंफ और धनिया मेरे पास है कुटा हुआ, मतलब कि थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में है, आप चाहें तो साबुत ले सकते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी व्यूअर्स, हमारे ये फ़िश का सूप तैयार है। बहुत मज़ेदार है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब आपको बताना है कि हमने कि इसका टेस्ट कैसा है, क्योंकि हमने इसके अंदर फ्लेवर्स तो काफ़ी डाले हैं। और व्यूअर्स मुझे तो पता है, आपको बताना है मैंने कि कैसे हैं, ताकि आप लोग भी बनाएं। अच्छा, अब व्यूअर्स इसके अंदर हमने थोड़ी सी डालनी है ब्लैक पेपर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और थोड़ी सी वाइट पेपर हमने डाल दी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही हमने इसके अंदर आधा लेमन, आधे से 10 ड्रॉप्स बल्कि 10 ड्रॉप्स लेमन के डाल लिए। 1 कप के लिए काफ़ी है। इसे अच्छे से मिक्स किया और मैं आपको बताऊंगी कि कैसा बना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ। बहुत मज़ेदार और लाइट, सो टेस्टी और इंतहाई एनर्जेटिक। व्यूअर्स, हमने ये तमाम इंग्रेडिएंट्स आपको इसलिए बताएं ताकि इसका एक टेस्ट अच्छे से डेवलप हो और आपको अच्छा लगे, आप पिए तो आपको मज़ा आए, आप बार बार बनाएं और पिए। अदरवाइज़ अगर आप चाहें और आपको सब कुछ मुश्किल लगता है और आप इलाज के तौर पर इसे पीना चाहते हैं, आप सिर्फ नमक और काली मिर्च के साथ और लेमन के साथ भी इसे दे सकते हैं। और फ्रेश होने चाहिए लेकिन आपके पास ये सीरियस तमाम मछली के साथ। अच्छा, अब आखिर में आपको हमने बताना था कि इसकी क्या एहतियातें हैं, किस टाइम पर लेना है और किस मिकदार में लेना है। सबसे पहले एहतियात ये कि अगर हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो इसमें नमक बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे। सेकेंडली ये कि अगर आपने इसको पीना है तो इसके बाद क्या करना है, आपने दूध नहीं पीना। दही आप ले सकते हैं मछली के बाद, लेकिन आप दूध बिल्कुल नहीं ले सकते, क्योंकि इससे वो कुछ बर्स के निशान जो सफ़ेद सफ़ेद बॉडी पर पड़ जाते हैं उसका अंदेशा होता है। तो ये तो हो गई इसकी एहतियातें आपको। और साथ ही एक और एहतियात ये भी है कि व्यूअर्स, स्टार्ट में गर्मी में आपने इसको कम यूज़ करना है। गर्मी में भी आप यूज़ कर सकते हैं बस 1 कप मॉर्निंग में, लेकिन सर्दी में आप इसे 2 टाइम भी ले सकते हैं। सुबह सुबह नीम गर्म ले सकते हैं और रात को सोते टाइम भी आप इसे ले सकते हैं। ठीक है व्यूअर्स, अब ये बताना है आपको कि इसकी खुराक क्या है। इसकी खुराक ये है कि व्यूअर्स, आप ये अगर ये समझें कि 1 दिन पी लिया, 2 दिन पी लिया और हमारी नज़र ठीक हो गई, नंबर सेट हो गया, तो ऐसा तो नामुमकिन है। ये एटलीस्ट आपको 3 महीने तक लेना पड़ेगा, और वो भी इसी तरह से लेना है आपने कि जैसे वीकली आपने 2 बार लेना है, 3 या 4 दिन के वक्फे से लेना है, रेगुलर नहीं लेना आपने। 3 या 4 दिन के वक्फे से 1 बार लेना है। ईजी वे ये कि हफ्ते में 2 बार आप ले लीजिएगा। 3 महीने लगातार लें, अपनी नज़र चेक कराएं। शर्तिया बात है कि आपकी नज़र बहुत बेहतर हो चुकी होगी। अगर कुछ ऐसे और लेंगे तो आपका नंबर तेज़ी से ठीक होगी। बसा होगा तो लोगों का सुना है कि उनकी नज़र ऐनक तक उतर गई है और बिल्कुल नॉर्मल उनकी आई साइड हो गई। तो अब ये है कि आप इसे कितना इस्तेमाल करते हैं, किस तरह से करते हैं, ये फिर रिजल्ट्स तो तभी आपको इसके मिलेंगे। आखिर में इजाज़त चाहूँगी, अल्लाह ताला आप सबके घरों को शादो आबाद रखे, खुशियों से भरा रखे, हर घर का दस्तरखान आबाद रहे और सजा रहे। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ी अमानिल्लाह।